हेलो गाइस, कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। गाइस, हम आज टेस्ट करेंगे साउंड किंग के इस एम्पलीफायर के साथ। ये 12 इंच का 12 इंच का है। 200 वोट 1500 वोट पीक पावर। ये सबवूफर हम इसके साथ चलाएंगे और ये इसके अंदर 10 इंच के 135 वोट के दो ऊपर है, वो भी इसके साथ चलाएंगे। वीडियो में बने रहिए, मज़ा आएगा आपको। तो वीडियो शुरू करते हैं। आप बस मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं ऐसी अच्छी वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। तो हम शुरू करते हैं इसका साउंड टेस्ट। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए, हम चलाते हैं। दोस्तों, इसके साथ ये दो सब ऊपर चल रहे हैं और दो ऊपर भी चल रहे हैं इसके साथ। देखिए, मैं चला रहा हूँ। देखिए, ये चल रहे हैं। देखिए दोस्तों, तो आप सबको मैं दिखाना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, हम इसमें चलाते हैं सबवूफर को साउंड के एम्पलीफायर के साथ। देखिए दोस्तों, मैं चला रहा हूँ, थोड़ी देर वेट कीजिए। देखिए दोस्तों, हम चला रहे हैं साउंड। आप प्लीज हेडफोन लगा लीजिए। ये भी चल रहे हैं दोस्तों। ये 10 इंच के हैं दो ऊपर, वो भी चल रहे हैं। और ये 12 इंच का सब ऊपर भी चल रहा है। दोस्तों, हमने इसके साथ चलाया, ये चला देगा। आपके पास हो सबवूफर तो सबवूफर भी इसमें चलेंगे। लेकिन दोस्तों, मैं रिकमेंड करूंगा कि ये या दो सबवूफर चलाइए 12 इंच का, या 10 इंच के दो ऊपर चलाइए। सब साथ में चलाएंगे तो एम्पलीफायर पे लोड पड़ेगा दोस्तों, इसलिए आपका एम्पलीफायर भी खराब हो सकता है। तो हमने तो टेस्ट किया चारों चलाकर, दो सबवूफर 12 इंच का और दो ऊपर 10 इंच का। लेकिन इसमें चल रहा है, हम चला रहे हैं। लेकिन ये घंटों तक हम नहीं चला सकते, क्योंकि एम्पलीफायर पे लोड पड़ेगा और एम्पलीफायर खराब होने का चांस इसमें है। इसीलिए हमने इसमें साउंड टेस्ट की कि दो सबवूफर 12 इंच का और दो ऊपर 10 इंच के हम साथ में चलाएं और चलते हैं कि नहीं, वो बस हमें देखना था।
और आप इसमें जहाँ दो 10 इंच के ऊपर चलाइए या सब ऊपर 10 इंच के चलाइए या 12 इंच का दो सब ऊपर चलाओ, चलेगा इसमें। लेकिन 2 चलाओ, 4 मत चलाओ, इसमें 2 चलेगा दोस्तों। मैं चला रहा हूँ, ये दो 10 इंच के ऊपर चल रहे हैं इसमें अच्छी तरह। तो मुझे ये देखना था कि 4 साउंड स्पीकर चला रहा है कि नहीं चला रहा ये एम्पलीफायर, लेकिन इसमें चल रहे हैं एम्पलीफायर में चारों साउंड। लेकिन हम इसमें 2 ही चलाएंगे, 4 नहीं चलाएंगे दोस्तों। हमारा एम्पलीफायर भी सुरक्षित रखना जरूरी है। 12 इंच का सबवूफर आप चलाइए, उसके साथ 2 मीटर ले लीजिए और बहुत ही अच्छा चलेगा और बहुत ही अच्छा बेस देगा ये सबवूफर। हम चला रहे हैं ये सबवूफर, लेकिन 2 हम चला रहे हैं, 4 साथ में नहीं चलाते डेली। ये तो हमने साउंड टेस्ट किया, इसीलिए चारों साथ में चलाया कि चलते हैं कि नहीं। तो आपको वीडियो में मज़ा आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूं जो मेरी वीडियो देखते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आपके पास साउंड किंग का एम्पलीफायर हो या और कोई हो, उसके अंदर उसके जितने वोट उतने ही स्पीकर लगाइए, उतने ही सबवूफर लगाइए दोस्तों, उससे ज़्यादा मत लगाइए, वरना आपके एम्पलीफायर को खतरा हो सकता है, ख़राब हो सकता है। तो मैं बस मेरा वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। और आपको वीडियो मेरा पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये तो मैं वीडियो बनाता हूँ दोस्तों, बस